अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। यहाँ भी रहो, खुश रहो, आबाद रहो। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ऑनलाइन टैंकर गेमिंग जो एल की टैंकर गेम है। तो अक्सर बात ये होता है कि जब हमारे मोबाइल में भी कोई वीडियो नहीं होती, कोई एमबी नहीं होती, तो बच्चे कहते हैं कोई और चीज़ दिखाओ। तो साफ सी बात है, तो अपना एक गेम डाउनलोड कर लें। यहाँ पे यहाँ बस जो एम बी लगती है डाउनलोड करने में लगती है, बाद में फ्री चलती है। तो अपना इसे डाउनलोड कर लेना, मैंने नेट ऑफ कर लो। तो आपने वो डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से, यहाँ से प्ले स्टोर के ऑनलाइन ऑनलाइन टैंकर, ये हमने डाउनलोड की। अब हम इसको करते हैं प्ले, ये आपके सामने। तो ये प्ले हो रही है, तो मुझे इसके होंगे यूनिट हैं इसके। तो हम जैसे भी विनर करते जाएंगे तो हमारा स्टेप बढ़ता रहेगा। तो यहाँ पर प्ले लिखा हुआ है, इसमें पहली बार मैं विनर बार कर रहा हूँ। प्ले पे हम क्लिक करते हैं। अच्छा नाज़रीन, पहला करते हैं हम प्लेयर मूड को। तो ये इसका पहला हम विन करते हैं, पहला स्टेप ये गाड़ी हमारी आ गई, हम इसे प्ले करते हैं। ये हमारा टैंकर बन गया, हम प्ले करते हैं। Let's test your reverse driving abilities. वो कह रहे कि Attach the मोबाइल oil को tanker घुमाने using से reverse क्लिक करते parking हैं to या the गेम। truck. तो हम ये वाली करेंगे स्टार्ट। ये हमारी गेम, हमने वहाँ पर लोकेशन पे जाना है। जो लोकेशन आगे नज़र आ रही है रेड कलर की जो है, तो ये आपके सामने यहाँ पे देखें क्या होता है। यहाँ पे ब्रेक का ये निशान है, ये हमने पहला विनर कर लिया। ये हमारे पीछे गाड़ी के टैंकर लग जाएगा। तो पहला ना हमने स्टेप विनर कर लिया, अब दूसरा खेलने जा रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि आगे ना गाड़ी को इस मशीन के जरिए हम जाते हैं, मजे की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे जो गियर है ना, हाँ ये देखो, यहाँ के गियर है ना, जो आप लेफ्ट करेंगे तो लेफ्ट होगा, राइट करेंगे। ये कह रहे हैं कि वहाँ पे हम कैसे लोड करेंगे, तो देखते हैं वहाँ पे लोड कैसे होगा। ये यहाँ लोड हो रहा है। आखिर मुझे तो ये अच्छी गेम लग रही है, टाइम पास अच्छा हो जाएगा। तो हम नेक्स्ट करते हैं, दूसरा स्टेप भी Now करते the हैं। real missions start. ये हमारा टैंकर Go to the मुकम्मल तैयार petrol हो गया। station and refill the oil tanker. ये कह रहे हैं कि टैंकर पेट्रोल स्टेशन पे जाना है, तो जाते हैं मज़ीद आगे, देखते हैं क्या होता है। तो टाइम पास अगर अच्छा हो जाता है तो अच्छी बात है। किसी का अपना माइंड है, हम कुछ कर सकते हैं यार, ये करेंगे। मेरी नज़र में ये अच्छे टाइम है, पास भी हो तो फ्री एम बी है, फ्री में ये जब हम बताऊँगे तो लोग परेशान बैठे रहते हैं यार क्या कर रहे हैं। ये इसके यहाँ पे ऐसे फ्रेंड हो गए, पीछे पीछे में ये देखें, ये बहुत ऊपर के आए हैं और यहाँ ये इसका हरम भी बहुत है। ये हमारा सीन, ये विनर यहाँ पे आगे नोटिफिकेशन आ रही है, वहाँ पर इंसान देखते हैं इधर लिखा होगा। ये हमारा विनर हो गया, हमारी स्टार है। भरी और ये हमारे ओल की ट्रंक की हमने ना डीजल हमने ना डाल दिया। तो ये अब क्या कहते हैं यार, अच्छा जी, ये आपके सामने हुआ, वो कहते हैं ना इसे लोड कर। ये हमारा लोड हो गया, जो हमारा ट्रक के पीछे, तो हम आगे की जन्म बढ़ने। हाँ जी, ये आगे हम आगे
मिशन में। तो हो गया या हम देखते हैं ये कहाँ से ये हम क्या करना है। तो उन्होंने कोई लोकेशन भेजा, हम अपना दावे पे जा रहे हैं, देखते हैं क्या लास्ट मिशन में मज़ीद हासिल करते हैं। यार इस पर मुझे लोकेशन यहाँ सफ़र भी बंद हो गया। हाँ ये सामने लोकेशन सामने नज़र आ रही है आपको, यहाँ हम रोकते हैं इसको। ये ब्रेक पे, ये ब्रेक मार, वापस ब्रेक। ये भी हमारा डिनर हो गया। तो इसमें कोई मुश्किल नहीं है, आसानी गेम टाइम भी अच्छा पास हो जाता है। तो सब नाज़रीन दोस्तों को मैं कहना चाहता हूँ डाउनलोड करें, वक्त पास करें। तो हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।